ग्रेट हॉर्न उल्लुओं की सबसे बड़ी नस्ल है। ये साइज में नॉर्मल उल्लू से भी बड़ा होता है। इस उल्लू का टेम्पर भी बहुत ज़्यादा होता है और ये बहुत जल्द गुस्से में आ जाता है। इसका वजन सिर्फ 1 किलोग्राम होता है, लेकिन इसके पंजों में बहुत ही ताकत है। ये एक शिकारी कुत्ते जितनी ताकत से शिकार को अपने पंजों में पकड़ लेता है। इस उल्लू ने कई लोगों पर हमला किया है और अपने पंजों से ये इंसान के सर और फेस को नुकसान पहुंचाता है। दिन के वक्त तो ये परिंदा कुछ नहीं कहता, लेकिन रात के वक्त ये हद से ज्यादा खतरनाक हो जाता है।